नमस्कार दोस्तों, प्रमोद टेक्निकल में आपका स्वागत है। हम आज बात करेंगे मल्टीमीटर के बारे में। यह है एक डिजिटल मल्टीमीटर। इससे हम कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों का चेकिंग कर सकते हैं। जैसे कि ये है, इससे हम ट्रांजिस्टर का चेक कर सकते हैं तथा हम इसको ओम और किलो ओम की रेंज में किसी भी कंपोनेंट्स को चेक कर सकते हैं। डीसी वोल्टेज माप सकते हैं तथा एसी वोल्टेज भी माप सकते हैं। उसके बाद एम्पियर भी इसमें चेक कर सकते हैं दोस्तों। इससे हम किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स की कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और विस्तार से जानकारी के लिए हम इसको और एक वीडियो बना देंगे यदि आप कमेंट्स करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।